मिलो इस लड़की से। और इसका एज बढ़ रहा है कि नहीं वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन दिन पर दिन इसका बदमाशी जरूर बढ़ रहा है। क्या पूछा तुमने मुझे इतनी जल्दी में क्यों बुलाया? और क्या हुआ होगा फिर कि इसे मैटर करके आई होगी। दीदी हम रास्ते से आ रहे थे, मुझे किसी ने छेड़ा, जब ये बचाने के लिए गए थे इसको भी मार। मुझे लगता है दुनिया के सारे वो लड़के इन्हीं जैसों के अगल बगल रहते हैं। दीदी आप चल रहा है, मैं जाऊँ? कहाँ? फिर से वहीं पर। अबे तू इतना उत्साह अपनी पढ़ाई पर दिखाती तो कब का तू टॉपर बन चुकी होती। लेकिन नहीं, तुमको सिर्फ बदमाशी करना है। अरे शर्म करो। ठीक है छोटी, तू घर जा, मैं देख लूंगी। ठीक है आप देखते रहो, मैं जा रही हूँ। जाओ रोहित भाई। उम्र देखे हो लड़की की, इस एज में हम लोग हाथ में जंजीरें लेके चाटा करते थे। और एक ये है जो अपने हाथों से बंदूक की धुलाई कर रही है। ओ माय गॉड, यहाँ पर तो उसकी दीदी भी आ गई। बहन तुमसे एक बात बोलना था कि जितना तुम्हारा एज है उस एज में तुम्हें गोल रोटी बनाना होता है, बदमाश बनना नहीं। ऐसा मत करो मेरी जान।